अस्सलाम वालेकुम ब्यूटीफुल व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट कबीर एंड वेलकम टू माय चैनल टेक ट्रिक उर्दू हिंदी। आज की वीडियो में मैं आपको बताने जाऊंगा आप किस तरह अपनी मोबाइल रिंगटोन जो है वो अपने नाम के साथ बना सकते हैं। हाँ जी बिल्कुल, आप रिंगटोन जो है कोई भी अपने नाम के साथ बना सकते हैं। बहुत सिंपल सा मेथड है। मैं भी आपको वीडियो अपने ट्यूटोरियल आपको दिखाऊंगा, उसमें आप देख सकते हैं। चलिए बगैर टाइम वेस्ट करते हुए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट और शेयर करना मत भूलिएगा। हम लोग अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलिए आइए। चलिए व्यूअर्स, अपनी वीडियो में स्टार्ट करता हूँ। जैसा कि आपको इस वीडियो में मैंने बताना है कि आप किस तरह अपनी रिंगटोन बना सकते हैं, वो भी अपने नाम के साथ। हाँ जी बिल्कुल, अपने नाम के साथ आप अपनी रिंगटोन बना सकते हैं। बहुत सिंपल सा मेथड है। सबसे पहले आप अपना ब्राउज़र ओपन करें, गूगल पे जाएं, आप वहाँ पे एक एक्सटेंशन लिखें FDMR और साथ में आपने जो भी नेम टाइप करना है आप वो लिख दें। अब जिस तरह मैंने अपना नेम टाइप किया है FDMR कबीर के नाम से, आप ये टाइप करके इसको एंटर करें। जब आप एंटर करेंगे तो आपको देखें काफ़ी ज़्यादा लिंक्स शो हो जाएंगे। अब जैसे ये भी एक रिंगटोन है, कबीर पिकअप द फ़ोन, कबीर फ़ोन उठाओ यार मत परेशान करो, इस तरह आपको काफ़ी ज़्यादा मिलेंगी। अब मैं फर्स्ट वन जो है इसको ओपन करता हूँ। मैंने इसको न्यू टैब में ओपन कर लिया है। जब आप इसको न्यू टैब में ओपन करेंगे आपके पास इस तरह की न्यू एक साइट ओपन हो जाएगी। ठीक है, आप इसको स्क्रॉल करें और यहाँ पे देखें आपको डाउनलोड का यहाँ पे ऑप्शन शो हो रहा है, आप इसको डाउनलोड कर लें। कबीर प्लीज पिक अप द फोन, कबीर प्लीज पिक अप द फोन, कबीर प्लीज पिक अप द फोन, कबीर प्लीज पिक अप द फोन। ये देखें, इस तरह मैंने अभी आपको दिखाया किस तरह आप इजीली इसको यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और जिस भी नाम की आपने रिंगटोन बनानी है आप बना सकते हैं। इसके अलावा आप ये देखें, ये साइट पे आपके पास काफ़ी ज़्यादा न्यू रिंगटोन्स आ रही होंगी। अगर आपने और भी कुछ न्यू नेम के साथ आपने सर्च करना है, लाइक मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे। जैसे आप यहाँ पे टाइप कर लें, मैं एक और नाम आपके सामने लिख रहा हूँ, इसको हम लोग सर्च करते हैं। ये देखें एक और आ रही है। हम लोग इस लिंक को ओपन करते हैं। यहाँ पे ये देखें सारी आ गई। हम इसको इंस्टॉल करेंगे इस तरह। यहाँ से डाउनलोड जैसे ही करेंगे तो ऑटोमेटिक जो ये रिंगटोन होगी वो प्ले हो जाएगी। मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ। मिस्टर तलहा प्लीज पिक अप द फोन, मिस्टर तलहा प्लीज पिक अप द फोन, मिस्टर तलहा प्लीज पिक अप द फोन। तो ये बेसिक सा हम लोगों ने आपको मेथड दिखाया कि किस तरह आप अपनी रिंगटोन बना सकते हैं अपने नाम के साथ। बहुत सिंपल सा मेथड था, आप लोग बिल्कुल ट्राई कीजिएगा और हमारी ये वीडियो ज़रूर लाइक कमेंट और शेयर कीजिएगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू।